हे गाइस, माय नेम इज शुब्रतो एंड थैंक्स फॉर ट्यूनिंग इन। ये वीडियो होने वाला है रेड ड्रैगन कुमारा 552 के बारे में, जो कि एक RGB मैकेनिकल कीबोर्ड है। तो ये है उसका बॉक्स। यहाँ पे पीछे आप देख सकते हैं कि ये वाइट कलर पे है। तो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है हाई स्पीड, हाई कंट्रोल, हाई रिस्पॉन्स। तो इस कीबोर्ड में हमको मिलते हैं ब्लू स्विचेस, जो कि चेरी MX तो नहीं है ऑफ कोर्स, बिकॉज इसका प्राइस रेंज मुझे ये पड़ा 3419 रुपीज़ का। रेड ड्रैगन की वेबसाइट से मैंने इसको परचेज़ किया है। तो वहाँ पे 5% का डिस्काउंट भी मुझे मिला था, क्योंकि मैंने उनको इंस्टाग्राम में मैसेज भी डाला था कि मुझे ये लेना है तो कुछ डिस्काउंट है तो दो। तो उन्होंने मुझे एक कोड प्रोवाइड किया था। लेकिन अभी एक 5% का डिस्काउंट उनके सब प्रोडक्ट्स में मिल रहा है। उनके वेबसाइट के ऊपर ही वो मेंशन्ड है, तो आप जाके खरीद सकते हैं। नीचे मैं लिंक्स डाल दूंगा। तो इसका अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। तो बॉक्स खोलते हैं, हमको एक रेड ड्रैगन कुमारा का यूज़र गाइड मिल जाता है। इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं यहाँ पे और क्या क्या मिलता है। तो ये एक की कैप पुलर है और शायद यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा स्विचेस दिए हुए हैं, आई गेस देखना पड़ेगा खोल के। और ये है हमारा एक्चुअल कीबोर्ड। कीबोर्ड को साइड में रखते हैं और देखते हैं कि इनमें क्या दिया हुआ है। यस, दीज आर स्विचेस। तो हमको एक्स्ट्रा 4 स्विचेस मिलते हैं। साइड में रखते हैं इसको। और ये है की कैप पुलर। ये है हमारा कीबोर्ड। तो इसमें भी देख सकते हैं USB ये प्रोटेक्टेड है एक प्लास्टिक कवर से, और ये भी गोल्ड प्लेटेड है, जो कि काफ़ी अच्छा चीज़ है। तो खोल लेते हैं इसको। तो केबल का क्वालिटी ये प्लास्टिक से बना हुआ है, ब्रेडेड नहीं है, जो कि ठीक ठाक है। और क्वालिटी तो ठीक ही है और लेंथ भी इसका ठीक ठाक ही है। कुछ ऐसा दिखता है। इस कैमरे में भी दिखा देते हैं ज़रा। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं एक रेड ड्रैगन का बहुत बड़ा लोगो दिया हुआ है, जो कि मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। ये एक 60% कीबोर्ड तो नहीं है जैसा वो बोलते हैं। ये एक्चुअली 10 की लेस कीबोर्ड है, जिसमें 10 नंबर रो जो होता है, नंबर पैड, वो नहीं है। तो और इसमें ये मेटल तो नहीं है, ये प्लास्टिक का ही बिल्ड है। और यहाँ पे आपको पीछे फीड्स भी मिल जाते हैं। तो ऐसा इसका की कैप है। अच्छा क्वालिटी का ही लग रहा है अभी। बाकी तो बाद में पता चलेगा यूज़ के बाद कि कैसा ये होल्ड अप करता है विद टाइम। एंड जैसा कि मेंशन था बॉक्स में कि ये डस्ट प्रूफ है, वो भी बाद में ही पता चलेगा। तो इसको फिर से डाल देते हैं। तो ये मेरा पहला मैकेनिकल कीबोर्ड है। मैंने सोचा इसके ऊपर बहुत सारे मॉड्स करने का, देखते हैं वो कितना पॉसिबल होता है। तो इस फंक्शन 1 2 3 जैसे है, इसमें कलर चेंजिंग आप कर सकते हैं। और बाकी तो नॉर्मल सा ही कीबोर्ड है। और इसमें एक्चुअली फंक्शंस भी बहुत सारे हैं, जैसे यहाँ पे प्री डिफाइंड फंक्शंस है, यहाँ पे स्टॉप, प्रीवियस, नेक्स्ट, ऐसे बहुत सारे प्री डिफाइंड फंक्शंस है। और इसका कुछ सॉफ्टवेयर मुझे पता तो नहीं है, फ़िलहाल देखना पड़ेगा। तो ये था इसका अनबॉक्सिंग। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। और अगर अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आप ये कीबोर्ड खरीदेंगे कि नहीं। और मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ।